अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। यार मछली पकड़ने आया था, पुराना शौक है तुम्हें बता रहा था। अल्लाह की कसम, अल्लाह बस मछली पकड़ने का शौक ही ना डाले किसी के अंदर। सब चीज़ का शौक डाले लेकिन मछली पकड़ने का शौक ना डाले। अब देख लो कैसी वादियों में घूम रहा हूँ मैं और कैसी जगह पर आया हुआ हूँ, गिर जाता कैसी जगह पर आया हूँ। अब देख लो आप, देखो पता ना कहाँ कहाँ निकल रहा हूँ, कहाँ कहाँ घुस रहा हूँ मैं। तो भैया गलती मत करना मछली पकड़ने की कभी भी, ये शौक डालने मत कभी भी, ठीक है।